जय हिंद दोस्तों। फैक्ट नंबर 1, कछुए का कवच लगभग 60 तरह की हड्डियों से मिलकर बना होता है जो दोस्तों आपस में जुड़ी रहती है। फैक्ट नंबर 2, तोते अपने बच्चों का नाम रख देते हैं और ये नाम से उन्हें पुकारते भी और ये नाम उम्र भर रहता है दोस्तों। फैक्ट नंबर 3, केवल पुरुष मोर को ही पीकॉक कहते हैं, मादा मोर को पीहेंस और उनके बच्चों को पीसिक्स कहा जाता है। फैक्ट नंबर 4, ड्रैगन फ्लाई 50 से 60 मील प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ने वाले जीवों में से सबसे नंबर 1 पर आता है। फैक्ट नंबर 5, मेंढक पानी नहीं निगलते दोस्तों, वह अपनी त्वचा के माध्यम से ही उन्हें नमी मिलती रहती है। ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।